दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ iQOO Z3 मोबाइल में आप यहाँ पे टच का जो साउंड है इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कहीं पे भी आप टच कर रहे हैं तो आपको एक साउंड देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे टच वाला साउंड बंद करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, साउंड पे क्लिक करेंगे, इसके बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको इस टाइप से टच वाला साउंड देखने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये रहा टच साउंड, आप यहाँ से बंद कर देंगे। अगर यहाँ पे टच साउंड के साथ वाइब्रेशन भी होती है तो मान लीजिए ये वाला ऑप्शन जब आपका ऑन रहता है तो वाइब्रेशन भी आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आप वाइब्रेशन बंद कर देंगे और यहाँ पे आप जब बैक करेंगे या फिर कहीं पे भी टच करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी टच का साउंड देखने को नहीं मिलेगा और ना ही वाइब्रेशन का साउंड देखने को मिलेगा। तो ये दो चीज़ आपको ऑफ़ कर देनी है, तो यहाँ पे आपको कोई भी साउंड देखने को नहीं मिलेगा टच का। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।